एक जमाने में मेरा टेरर था। कभी मेरा नाम सुन के इस चिल्लर पार्टी की आंखें मैंने लुकती थीं। रात रात भर सो नहीं पाते थे। और ये बड़े मियां, इनका दिल कांपता था मेरे नाम से। इस तितली की कितनी जॉगिंग मिस कराई थी मैंने। और इस पेले के चेले का तो मैं बदन ही तोड़ दिया करता था, एक एक हड्डी। पर फिर कमबख्त जोशीना ने मेरा खेल शुरू होने से पहले ही खत्म कर दिया। आउट आउट आउट। सर्दी अब आएगी तो हार के जाएगी। हमदर्द जोशीना की 9 कुदरती जड़ी बूटियां करे सर्दी का खेल शुरू होने से पहले ही खत्म।